क्या तुम इस डिब्बे से सिक्का निकाल सकते हो? पहली नजर में तो ये आसान लगता है। सिक्का निकालने के लिए डिब्बे का कट वाला हिस्सा नीचे करना पड़ेगा, लेकिन असली परेशानी अंदर मौजूद 8 धातु की गोलियां हैं। जैसे ही तुम डिब्बे का कट वाला हिस्सा नीचे करते हो, सारी गोलियां लुढ़क कर रास्ता बंद कर देती हैं और सिक्का बाहर नहीं निकल पाता। तुम डिब्बे को हिला सकते हो, पलट सकते हो, अलग अलग एंगल भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन हर बार गोलियां सिक्के से पहले पहुंचकर निकास को ब्लॉक कर देती हैं। ऐसा लगता है जैसे इस पहेली का कोई हल ही नहीं है, लेकिन ट्विस्ट ये है कि सिक्का निकालने का तरीका बेहद आसान है। ना डिब्बा तोड़ना पड़ेगा, ना किसी टूल की जरूरत होगी। सिर्फ एक सही मूव और सिक्का 1 सेकंड में बाहर आ जाएगा। तो क्या तुम इसका सही जवाब ढूंढ सकते हो?